भाई साहब, ये बस नहीं रोलर कोस्टर है। मौजा ही मौजा। क्यों यति भाई? दोस्तों, ये जो ढाबे वाली मैगी है ना, बाबा के प्रसाद जैसी लग रही है। यति भाई तो देखो समाधि में चले गए। अरे बस छूट गई, रुक जाओ बस वाले भैया। यति भाई मैगी छोड़, बस पकड़। दोस्तों, सांस फूल रही है लेकिन दर्शन जरूर करेंगे। बाबा केदार का बुलावा आया है। जय भोलेनाथ। नमस्कार दोस्तों, आज हम पहुंचे हैं बाबा केदारनाथ के दरबार में। नमः शिवाय।